स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम फोर्ड फिगो का फुल बॉडी रिस्टोरेशन करने वाले हैं। गाड़ी के बॉडी में कई जगहों पर जंग लग गया है जिससे बॉडी गलने लगी है। हम गाड़ी का जंग निकालकर गाड़ी को फुल पेंट करेंगे। ये गाड़ी मनीष कुमार जी की है जिन्होंने YouTube पर हमारा वीडियो देखने के बाद हमसे संपर्क किया था। दोस्तों अगर आप भी हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9166572221 पर हमसे बात कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। और अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। गाड़ी पर काम शुरू करते हुए हम गाड़ी की बाहर की तकरीबन पूरी फिटिंग्स खोलेंगे, जिसमें बम्पर, बोनेट, फेंडर, हेडलाइट और डोर की फिटिंग्स है। इसके अलावा कुछ गाड़ी के अंदर की फिटिंग्स भी खोलेंगे जैसे कि गाड़ी की सीट और मैटिंग वगैरह। सभी ज़रूरी फिटिंग्स खोलने के बाद गाड़ी की बॉडी जहां पर भी गली हुई थी या पहले रिपेयर हो चुकी थी वहां पर हमने ग्राइंडर मारा है ताकि बॉडी को अच्छे से रिपेयर कर सके। गाड़ी के कुछ पार्ट्स जंग की वजह से कुछ ज़्यादा ही गल गए थे, इसलिए हम उन पार्ट्स का गला हुआ पीस ग्राइंडर से काट कर निकाल देंगे और उसकी जगह खुद नए हैंडमेड पीस बनाकर लगाएंगे।
गाड़ी पर हमने जहाँ पर भी नए पीस लगाए थे और वेल्डिंग की थी वहाँ पर अब हम ग्राइंडर मार रहे हैं, जिससे वेल्डिंग के जो उभार थे वो कट जाएंगे और गाड़ी के पार्ट सही लेवल में आ जाएंगे। गाड़ी पर हमारा डेंटिंग का काम कंप्लीट हो चुका है और अब हम पेंट प्रोसेस की तरफ आगे बढ़ते हुए सबसे पहले गाड़ी पर उस जगह सैंडिंग मशीन से रफ कर रहे हैं जहां पर डेंट रिपेयर हुआ था या फिर नया पीस वेल्ड हुआ था। हमने जहां पर बॉडी को सैंडिंग मशीन से रफ किया था वहां पर अब हम बॉडी फिलर भर रहे हैं। यहां पर हम वर्थ कंपनी का बॉडी फिलर यूज़ कर रहे हैं। इस बॉडी फिलर की पकड़ काफ़ी मजबूत होती है और ये पानी लगने पर फूलने जैसी शिकायत भी नहीं देता है। गाड़ी पर सभी ज़रूरी जगहों पर हमने बॉडी फिलर भर दिया था और उसके सूखने के बाद अब हम एक्स्ट्रा लगे बॉडी फिलर को काट रहे हैं ताकि बॉडी का शेप ठीक हो जाए। बॉडी फिलर को काटने के लिए हम सैंडिंग मशीन का यूज़ कर रहे हैं जिसमें हमने 80 नंबर का सैंड पेपर लगा रखा है। बॉडी फिलर की कटाई हमने कर ली है और कटाई की वजह से उसमें काफ़ी सारे स्क्रैच हो जाते हैं। उन स्क्रैचेस को भरने के लिए हम एसडी कंपनी की चेक पुट्टी यूज़ कर रहे हैं। चेक पुट्टी के सूख जाने के बाद हम पानी में भीगे हुए 400 नंबर के सैंड पेपर से पुट्टी की घिसाई करेंगे जिससे सरफेस स्मूथ हो जाएगा और अच्छी फिनिशिंग मिलेगी। इसके बाद हम गाड़ी पर 2K का प्राइमर स्प्रे कर रहे हैं जिससे पेंट करने के दौरान काफ़ी अच्छी कवरिंग और बेहतरीन फिनिशिंग मिलती है। प्राइमर के सूख जाने के बाद हम उसकी एक बार फिर से पानी में भीगे हुए सैंड पेपर से घिसाई कर रहे हैं क्योंकि प्राइमर का सरफेस थोड़ा रफ होता है जिसे स्मूथ करना ज़रूरी होता है।
प्राइमर को स्मूथ करने के बाद गाड़ी को पेंट करने के लिए हमने उसके डैशबोर्ड, टायर्स और कुछ ज़रूरी चीज़ों को न्यूज़पेपर और पॉलीथीन से कवर कर दिया है ताकि उन पर पेंट ना लग जाए। अब हम गाड़ी पर पेंट करना शुरू कर रहे हैं। गाड़ी का कलर डायमंड वाइट है और ये एक सॉलिड पेंट है। गाड़ी का पेंट वर्क कंप्लीट हो गया है और यहाँ पर पेंट की स्मूथनेस और फिनिशिंग बहुत ही बेहतरीन लग रही है। गाड़ी पेंट होने के कुछ दिन बाद हम गाड़ी की रबिंग कर रहे हैं, जिसके लिए सबसे पहले गाड़ी पर पानी में भीगे हुए 2000 नंबर का सैंड पेपर मार रहे हैं और इसके बाद इस पर एसडी कंपनी की रबिंग मारेंगे। रबिंग करने से पेंट पर जो डस्ट वगैरह जमी होती है वो साफ़ हो जाती है और गाड़ी को शाइनिंग लुक मिलता है। गाड़ी के कुछ पार्ट्स जैसे कि बैकलाइट, बम्पर और फ्रंट ग्लास वगैरह की फिटिंग बाकी थी, जिसे अब हम कंप्लीट कर रहे हैं।
दोस्तों इसी के साथ हमारा फोर्ड फिगो पर काम कंप्लीट हो गया है। इस गाड़ी को डेंट और पेंट करने का टोटल चार्ज 30,000 रुपये हुआ है और जिन पार्ट्स को चेंज किया गया है उनका खर्चा अलग से लगा है।